الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا رسالة بعد رسالتي ولا نبوة بعد نبوتي ولا كتاب بعد كتابي ولا شريعة بعد شريعتي ولا معصوم بعد عصمتي ولا سنة بعد سنتي ولا أمة بعد أمتي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين صدق الله مولانا العظيم درود شریف کی تلاوت فرما لیں یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجع شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحم قابل صد تعظیم حضرات علماء کرام معززین علاقہ ایک رب کے حضور جھکنے والی ہر جوی کو السلام علیکم آج دوسری بار اسی مغل ورثہ ہال میں برادرم مولانا عطا اللہ طارق ان کے زیر اہتمام اور عزیزم برادرم قاری عتیق اللہ مظہر ان کے زیر انتظام سجائی گئی اس خوبصورت محفل میں آپ سے گفتگو کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. اللہ رب العزت میری حاضری اور آپ کی تشریف آوری قبول فرمائے. میں نے عزیزم سے گزارش کی کہ کچھ تقاضا ہے مجھے, یا تو معذرت قبول کریں یا جلدی وقت عنایت فرما دیں. تو انہوں نے وعدے کے مطابق جلدی وقت عنایت فرما دیا. میں ان کا شکر گزار ہوں. آپ حضرات کا بھی تہ دل سے شکر گزار کہ آپ حضرات پر وقت تشریف لائے لے آئے. اللہ ہر قدم اور سانس کے بدلہ میں آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. جیسے حضرت فرما رہے تھے کہ مہمانوں کی کثیر تعداد ہے اور آپ اشتہار پہ پوسٹر پہ دیکھ بھی چکے ہیں, تو اس لیے میں زیادہ وقت بھی نہیں لوں گا. بڑے مختصر وقت میں اشتہار کا عنوان اور اپنے دل کی ایک دو باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. ابتدا کے 3 منٹ مجھے ذرا زیادہ توجہ چاہیے ہوتی ہے, وہ میرے ساتھ دھیان کے ساتھ میری طرف ہی دیکھیے گا. اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں تخلیق فرمایا. تخلیق فرمانے کا مطلب ہے کہ جنت میں بنایا, بنانے کے بعد پھر زمین پر بھیجا, اور پہلے سے ملائکہ کی مجلس میں اظہار بھی فرما دیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے لگا ہوں, زمین پر اپنا نائب بنانے لگا ہوں, لیکن بنایا جنت میں. اور جو ذوق رکھتے ہیں لفظوں کو سننے کا, یا لفظوں کی جو پہچان رکھتے ہیں, ذوق ہوتا ہے سننے کا, ان کے لیے عرض کروں کہ زمین کے لیے خلیفہ بنایا اور زمین سے چیزیں لے کر بنایا. اگر بات پہنچی ہے آپ تک تو مسکراہٹ مجھ تک آ جائے گی, تو کوئی حرج نہیں ہوگا میرے خیال میں. سبحان اللہ کہہ دیں گے تو کوئی حرج نہیں. زمین سے چیزیں لے کر بنایا, زمین کے لیے بنایا, لیکن بنایا جنت میں. مٹی زمین سے لی, آگ زمین سے لی,
हवा जमीन से ली, पानी, थोड़ा सा बोलिए मेरे साथ, अभी तो आप इब्तिदा में हैं, आपको तो पत्नी मेरे दोस्तों ने कितनी देर तक बुलवाना है, और उन्होंने सिर्फ बुलवाना नहीं, साथ ये भी कहना है अब दायां हाथ खड़ा करें और अब बायां हाथ खड़ा करें, इसलिए थोड़ा सा मेरे साथ बोलिएगा। जमीन से चीजें लेकर बनाया, जमीन के लिए बनाया, लेकिन बनाया जन्नत में, अपने आजिजाना तालबिलमाना तखयलाती सवाल रखा अपने मौला के सामने, अल्लाह जमीन के लिए बनाया, जमीन से चीजें लेकर बनाया, तो जमीन पर ही बना लिया होता। तो गोया अल्लाह बताना ये चाहते हैं, मशीयत समझाना ये चाहती है कि जनाबे आदम को इसलिए जन्नत में बनाया ताकि हर आदमी ये जहन में रखे कि मेरा असल ठिकाना जन्नत है। मेरा असल ठिकाना, अब इतनी ही तवज्जो और चाहिए अगले जुमले के लिए और फिर मैं इंशाल्लाह इस तमहीद से निकल आऊंगा जल्दी। जमीन पर फिर भेजने से पहले अल्लाह ने जमीन पर पौधे लगाए, पौधा बढ़ता है, फलता है, फूलता है, लेकिन चलता नहीं। जहां तक मेरी बात ठीक हुई यूं कर देना, पौधा बढ़ता है, फलता है, फूलता है, लेकिन चलता। अब जब वो बढ़ता है, फलता है, फूलता है, तो इसका मतलब है जानदार है, इसका मतलब है। अब जब वो जानदार है तो उसे खुराक चाहिए, लेकिन चल नहीं सकता, खुराक तक जा नहीं सकता, तो कुदरत ने खुराक को हुक्म दिया कि तूने उस तक पहुंचना है। आपको डॉक्टर और हुकमा बताते हैं कि फलां सब्जी में फलां विटामिन है, फलां फल में फलां आयरन इस तरह है, उसे खाने से ये होगा, कैल्शियम बढ़ेगी। वो रखने वाली जात तो अल्लाह की है, लेकिन अल्लाह ने जो जाहिरी सबब बनाया वो सबब क्या है? जमीन के अंदर मादनियात छुपे हुए हैं, धात जमीन में अंदर है, सोना जमीन में है, चांदी जमीन में है, तांबा जमीन में है, लोहा, मुझे देखिए ना, वो जमीन में है, लेकिन वो बिखरी हुई चीजें हैं। पौधा एक जगह पर खड़ा है, अल्लाह ने उन्हें हुक्म दिया कि तूने सिमट कर उसके पांव में आना है, वो चीजें सिमट कर उसके पांव में आती हैं, और पौधा तमाम खुराक अपने कदमों वाली जगह से लेता है, और जो चीजें उसके कदमों में नहीं, अल्लाह ने उन्हें भी हुक्म दे दिया तूने उस तक पहुंचना है। सूरज रोशनी पहुंचाता है, हवा आके लहलाती है, बारिश आके नहलाती है। पौधे से अल्लाह ने फजीलत दी जानवर को, जानवर बढ़ता है, फलता है, फूलता है और चलता है। अब जब ये चलता है, मेरी बातों से परेशान तो नहीं हो रहे? अब जब ये चलता है तो इसे ये नहीं कहा कि तू खड़ा रहे, खुराक तुझ तक पहुंचेगी, नहीं, इसे हुक्म दिया तूने खुराक तक चल के जाना है, तूने मनपसंद शिकार तक चल के जानवर जाता है, जानवर से फिर फजीलत दी इंसान को, इंसान बढ़ता है, फलता है, फूलता है और चलता है। अब ये बातें तो जानवर के पास भी थी, इसे फजीलत दी अकल से, इसे फजीलत दी शऊर से, इसे हैवान नातिक बनाया, बाकी मखलूकात से इसे अशरफ बनाया। जानवर को, बहुत कीमती जुमला बोलने लगा हूं, जानवर को उसकी जबिल्लत पर छोड़ दिया, जो मर्जी है खा ले, जो मनपसंद है शिकार कर ले, जहां तेरी मर्जी है ख्वाहिश पूरी कर ले, कोई तेरा हिसाब नहीं, कोई तुझसे पूछने वाला नहीं। अल्लाह इंसान भी बढ़ता है, फलता है, फूलता है, चलता है, ये भी जो मनपसंद है खा ले, जो मनपसंद है ख्वाहिश पूरी कर ले, फरमाया नहीं, इसे अकल दी,
इसे शऊर बख्शा, इसके मामलात के इर्दा गिर्द, इसकी रोजी के इर्दा गिर्द, इसके कामों के इर्दा गिर्द कानून के पहरे होंगे। अल्लाह फिर मैं कानून कहीं से भी ले लूं, अल्लाह फरमाते नहीं, बनाया जन्नत में जाएगा वापस जन्नत में, कानून भी आएगा जन्नत। इतनी बेरुखी वाला जुमला था नहीं, चलो मैं बर्दाश्त करता हूं, कोई बात नहीं। कानून भी आएगा, कानून भी आएगा, कानून भी आएगा, कानून भी आएगा। वो अल्लाह कानून भेजते रहे, आखिर में आखिरी नबी आया, आखिरी कानून लाया जिसे कुरान कहते हैं। बुलंद आवाज़ से जरा कह दो सुभान अल्लाह। ये कानून की किताब है, ये अकायद की किताब है, इसी का सहारा लेता हूं और अकाबिर ने यही सिखाया है। तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा, तो एक जुमला पूरा यहां पे करना चाहूंगा। कुछ लोग खफा हैं, कुछ कुरान जलाते हैं कई मुल्कों में, उन्हें तकलीफ है इस कानून से। कुछ अकायद छुपाते हैं, उन्हें तकलीफ है इसके अकायद से, और कुछ इसकी शख्सियत पर भौंकते हैं, उन्हें तकलीफ है कुरान की शख्सियत से। ये हमारे अकीदे का हुस्न है कि हमें कानून भी कुरान वाला पसंद। सुन्नी बोले, सारे ना बोले मेरे साथ, कानून भी कुरान वाला पसंद, अकायद भी कुरान वाले पसंद, शख्सियत भी कुरान वाली। शायद ये जुमला मेरे जो ध्यान से दाएं बाएं देख रहा है, ये देख रहा है कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा, उसे शायद ये समझ ना आए। कुछ लोग अल्लाह से खफा हैं, बड़ी मुश्किल से समझ आएगा ये मेरा जुमला, अल्लाह से खफा हैं, उसने ये किताब भेजी क्यों। कुछ लोग फिर जिब्रील से खफा हैं, वो लाया क्यों, भूल गया था। कहां जाके सुनाओ, भूल गया था, लाना किसी और तरफ था। कुछ अल्लाह से खफा हैं, उसने ये किताब भेजी क्यों। कुछ जिब्रील से खफा हैं, वो लाया क्यों। कुछ हुजूर से खफा हैं, उन्होंने सुनाया क्यों। और कुछ सहाबा से खफा हैं, उन्होंने पहुंचाया क्यों। सिर्फ सुनी बोले, सुनी बोले मेरे साथ। अच्छा, सहाबा से चोखे खफा हैं, सहाबा से ज्यादा खफा हैं, क्यों। सहाबा ने दो काम किए, दुख होगा जिस पर जुमला पहुंचा और वो हजम कर गया। सहाबा ने दो काम किए, सहाबा ने पहुंचाया बाद में, सहाबा ने पहले कुरान बचाया फिर पहुंचाया। हाय हाय हाय, दबे दबे लफ्जों में खफा रहते हैं, अल्लाह से बोलते नहीं हैं खफा। उसने भेजा क्यों, जिब्रील से खफा हैं, लाया क्यों, हुजूर से खफा हैं, सुनाया क्यों, लेकिन वहां चलती नहीं ना। और सहाबा पे फिर बक बक करना शुरू कर देते हैं। सहाबा ने क्योंकि दो काम किए हैं, सहाबा ने पहले बचाया है, सुन्नी बोले, सुन्नी बोले, सहाबा ने पहले कुरान बचाया है, पहले बचाया है, सारे बोलिए पहले बचाया है। अच्छा, इसलिए वो सहाबा के खिलाफ बकबक करते हैं। और कहना ये है कि हम बताएंगे सहाबा की तारीफ क्या होती है, हमने तुझसे नहीं पूछना। सहाबा कौन है हमने तुझसे नहीं पूछना, तूने तहकीक करनी है अब्बे की कर, और बोलो मेरे साथ, तूने तहकीक करनी है अपने अब्बे। तेरी ड्यूटी किसने लगाई कि तू सहाबा की तहकीक करे। अबू बकर की सहाबियत हमने तुझसे नहीं पूछनी, अबू बकर की सहाबियत मुझे अल्लाह का कुरान बताता है। तमाम सहाबा की सहाबियत रसूलुल्लाह की जबान से,
अबू बकर की सहाबियत कुरान की जबान से, इज यकूलु लिसाहिबिही, अमाने मोहम्मद अबू बकर, अमीने मोहम्मद अबू बकर, मुईने मोहम्मद अबू बकर, यमीने मोहम्मद अबू बकर, यसारे मोहम्मद अबू बकर, वजीरे मोहम्मद अबू बकर, मुशीरे मोहम्मद अबू बकर, शुपुरदार मोहरे नगीने मोहम्मद अबू बकर। अबू बकर की बात और अजब सोशल मीडिया है ना, अजीब माहौल है। कुछ लोगों को अपने वायरल होने की फिक्र है और कुछ लोगों को फितने फैलाने की है, और जिसका जहां बस नहीं चलता वो आता है और सहाबा पे बात करता है। अगले दिनों एक क्लिप जो मेरे सामने आया, एक नाहंजार ने दबे लफ्जों में गुस्ताखी की और उसके मकासद कई थे लेकिन उसका लफ्ज बड़ा अजीब था। कहता है कि जब हुजूर ने फारान की चोटी पर ऐलान तौहीद किया तो बड़े मजमे में कोई भी नहीं था जिसने हामी भरी हो, जो ईमान लाया हो। अब ये बात अगर वो किसी से पूछता है, मेरा एक नौजवान सुनकर, तो कहने वाला उसे यही कहेगा कि हां वाकई ऐसा है कि हुजूर ने जब ऐलान तौहीद किया फारान की चोटी पर, सफा की पहाड़ी पर खड़े होकर, तो कोई भी नहीं था जिसने हामी भरी हो, कोई भी नहीं था जो ईमान लाया हो। उसका यह क्लिप सुनकर अल्लाह ने आपके इस भाई को इसमें भी एक नुक्ता दिया है जो मैं आपके हवाले करने लगा। और थोड़ा सा बोल लीजिए इसमें, थोड़ा सा बोल लीजिए। कुछ चेहरे अभी बिल्कुल खामोश बैठे हैं, वो शायद समझ रहे हैं मैं अपने लिए बुलवा रहा हूं, अपने लिए नहीं बुलवा रहा, सहाबा के लिए बुलवा रहा हूं। थोड़ा सा बोल लीजिए और मोहब्बत से सुनिएगा। अपने नौजवान के ईमान के गिर्द बाड़ लगाना मिंबर व मेहराब की, मेरी उलमा की, खुतबा की जिम्मेदारी है, नुकाबा की जिम्मेदारी है। तवज्जो से मेरा जुमला सुनिएगा। उसने कहा कोई एक भी नहीं था जो उठा हो जिसने कलमा पढ़ा हो। मैंने कहा कोई उठ भी कैसे सकता था, मेरे रब ने किसी को उठने नहीं दिया, मेरे रब ने किसी को बोलने ही नहीं दिया। क्यों? इसलिए कि जिसने पहला मोमिन बनना था वो उस मजमे में मौजूद ही नहीं थी। जिसने पहला सहाबी बनना था वो उस मजमे में मौजूद ही नहीं था। जो पहला मोमिन जिसने बनना था, रब ने जिसके नसीबे में लिख दिया था, वो वहां पे मौजूद ही नहीं था। वो मौजूद ही नहीं, वो पहला मददगार, पहला सहाबी, नबी ने जिसे हर कदम पर दुआ दी, वो अफजल बशर बाद अज़म्बिया है, वो जाने सदाकत वो जाने वफा है। फरिश्ते उसी की अदाओं पे आशिक, उसी की नमाजों दुआओं पे आशिक, नबियों से कमतर, इमामों से आला, मोहम्मद से हरदम वफा करने वाला। बशर की शराफत का मेयार ठहरा, सदाकत का ऊंचा वो मीनार ठहरा, वो चलता हुआ एक बाबे हरम था, वो सारे का सारा था कुरान जैसा, खुदा के थे एक एक फरमान जैसा, खुदा उस पे राजी हुआ वो खुदा पर, कहें कुदसी आमीन उसकी दुआ पर, वही सानी इसने निकाह है मुखातिब, उसी के लिए हैं बड़े सब मरातिब, जो काता था नजरें उमर उसके आगे, खड़ा हो के शामो सहर उसके आगे, वो कितना बड़ा है खुदा जानता है, वो कैसे बना है खुदा जानता है, कोई उम्मती उससे बेहतर नहीं है, कोई उम्मती उसका हमसर नहीं है, कोई उसको सिद्दीक माने न माने, दिए हैं मगर उसको रुतबे खुदा ने। अबू बकर की सहाबियत, अबू सहाबा की सहाबियत और उनकी अजमत और उनका मकाम हमने आज के किसी गंदी नाली के गंदे कीड़े से नहीं पूछना। बोलो ना मेरे साथ और बुलंद आवाज से बोलिए। हमने इनसे नहीं पूछना, हमने पूछना है कुरान से पूछना है। कायद आजम मोहम्मद अली जना
बानिए पाकिस्तान है। नौजवानों की खिदमत में एक जुमला अर्ज करने लगा हूं, हमारे लीडर हैं, मोहसिन हैं, बानी हैं, मुझे कोई बंदा कहे उनका तज़करा कुरान से सुनाओ, मैं माजरत चाहता हूं नहीं सुना सकता, भले से सर हिला दो लेकिन कुछ ना कुछ तो हिलाओ सर अपना, मैं माजरत चाहता हूं नहीं सुना सकता। मुझे कोई कहे अलामा इकबाल मुशव्विर पाकिस्तान शायर मशरिक मुफक्कर इस्लाम बहुत अजीम आदमी उम्मत का बहुत जीरक शख्स अजीम शख्सियत उसका तज़करा हदीस से सुनाओ, मैं माजरत चाहता हूं नहीं सुना सकता। सुल्तान टीपू सलाउद्दीन अयूबी नूरुद्दीन जंगी हमारे सर के ताज हैं हमारे हीरो हैं, उनका तज़करा कुरान से सुनाओ, मैं नहीं सुना सकता, मुझे तारीख उठानी पड़ेगी, मुझे तारीख का सहारा लेना पड़ेगा, मुझे तारीख के औराक खोलने पड़ेंगे। लेकिन कोई मुझे कहे अबू बकरो उमर उस्मानो अली सुना तो मैं कुरान उठाऊंगा। और बुलंद आवाज से बोलिए, जिनका तज़करा मुझे कुरान में मिले, जिनका तज़करा मुझे हुजूर के फरमान से मिले, मैं नहीं उठाता उनके लिए तारीख, मैं नहीं देखता उनके लिए तारीख। तारीख तारीख हुआ करती है, तारीख गन हुआ करती है, लारेब किताब अल्लाह का कुरान है, बेअब किताब अल्लाह का कुरान है, कानून अल्लाह की किताब है, अकायद के लिए अल्लाह ने किताब भेजी है। जब कुरान ने मुझे बता दिया अत्ताइबून सहाबा अलहामिदून सहाबा अस्साइहून सहाबा अर्राकियून सहाबा अस्साजिदून सहाबा अस्सिद्दीकून सहाबा अस्सादिकून सहाबा वल्लज़ीन मा सहाबा अशिद्दाउ अलल कुफ्फार सहाबा रुहमाउ बैनहुम सहाबा तराहुम रुक्कान सुज्जदा सहाबा यब्तगून फज़लम मिनल्लाह सहाबा रिज़वाना सहाबा लक़द रज़ियल्लाह सहाबा। सहाबा की बात, उमर के बारे में मैं तुझसे पूछूं, उस्मान के बारे में मैं तुझसे पूछूं, तू आज बैठ गया और सुन्नियत का लिबादा ओढ़कर तू बैठ गया, ये कहने के लिए मेरे ख्याल में मेहमानों की आमद जारी है, मैं खत्म करता हूं इन्हीं लफ्जों पे। अब मैं बात तो वही करने लगा था लेकिन आपके चेहरे कहीं दाएं बाएं हुए तो मैं रुक गया। हज़रत उस्मान के मुतल्लिक बात वो करे, अच्छा तू उस्मान के मुतल्लिक बात करता है जिसके मुतल्लिक हुजूर फरमाए कि मेरी दो नहीं सो भी बेटियां होती ना तो उस्मान मैं तुझे देता जाता। सुन्नी जरा कहे मुस्कुरा के सुभान। बस फर्क सिर्फ इतना लगा, हुआ सिर्फ इतना कि तू भौंका तो पता चला कि पूरे मोहल्ले की मेहनत का नतीजा है तू, वरना पता नहीं चलना था। तू भौंका तो पता चला कि तू किसी एक बाप की औलाद नहीं, पूरे गांव की मेहनत का नतीजा है तेरा वजूद, क्योंकि सहाबा की अजमत को समझने के लिए मानने के लिए मां का नेक होना जरूरी है, बाप का एक होना जरूरी है। सुभान वो है जिन्हें हुजूर ने अपना सफीर बनाकर भेजा है, हजरत उस्मान वो हैं। और देखिए लिबादा कैसा है, लिबादा कैसा है कि हम आले बैत की मोहब्बत में कर रहे हैं, हम मैं आले बैत की मोहब्बत में कर रहे हैं। सुनिए एक जुमला मुझसे और मैं जिम्मेदारी से बोलना चाहूंगा, जब हजरत उस्मान वजाइफ तकसीम करते हैं ना तो हसन हुसैन को डबल वजीफा देते हैं, सिर्फ इतना आप थोड़ा सा ख्याल कर लीजिए, सिर्फ आप तक बात होती तो और थी, ये रिकॉर्डिंग होके पत्नी किस किस ने देखनी है, तो वो क्या ये ना समझे ना कि कहीं मैं बैठ के लाइटों को सुना रहा था। दोहरा दोहरा वजीफा देते हैं हसन हुसैन को। एक साहब ने सवाल कर लिया, हजरत जितना वजीफा हमें मिलता है
उतना ही हसन हुसैन को मिलना चाहिए, इन्हें डबल देते हैं। तो हजरत उस्मान मुस्कराए, मुस्करा के फरमाया बैतुल माल से जितना वजीफा तुम्हें देता हूं ना उतना ही इन्हें देता हूं, इन्हें जो इजाफी देता हूं वो उस्मान अपनी जेब से देता है। इसी वजह से एक साहब ने सवाल कर लिया हजरत हुसैन से, हुसैन आप इतने शाखर्च हैं, आपका दस्तरखान इतना वसी है, आप इतने सही हैं, इतना माल लुटाते हैं, इतना माल आता कहां से है? किससे सवाल हुआ? हजरत हुसैन से। इतना माल कहां से आता है? आप इतने सही हैं, इतना दस्तरखान वसी है, माल कहां से आता है? हजरत हुसैन फरमाते हैं मेरे पास माल के आने के दो जराए हैं, एक जरिया वो है जिससे मुझे पूछकर खर्च करने की इजाजत है, और एक जरिया वो है जिससे मुझे बिना पूछे खर्च करने की इजाजत है। वो कहते हैं कौन से? हजरत हुसैन फरमाते हैं जिससे मुझे पूछकर खर्च करने की इजाजत है वो हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ का माल है, और जिससे मुझे बिना पूछे खर्च करने की इजाजत है वो उस्मान का माल है। तू आले बैत के लिबादे में वो लिबादा ओढ़कर तोहीन करना चाहेगा? इंशाल्लाह जब तक हलाली खून देवबंदी खून मौजूद है दिफा करते रहेंगे सहाबा का भी आले बैत का भी इंशाल्लाह, और हमारे लाशें भी पुकार के उठेंगे, पुकार पुकार के यही कहते रहेंगे कि सहाबा भी हक हैं, आले बैत भी हक है। न सहाबा पे तनकीद हो सकती है ना आले बैत पे तनकीद हो सकती है। बहुत सारी बातें जहन में आ रही हैं और मैं सोच रहा हूं कि मैं आखिरी पांच मिनटों में कौन सी करूं और कौन सी रहने दूं। हजरत उमर और हजरत मुआविया, ये दो वो शख्सियात हैं जिन पर आज का दो टांगों वाला कुत्ता ज्यादा भौंकता है। बड़े सहमे सहमे बैठे हो। दो शख्सियात जिन पर ज्यादा भौंकता है, एक हजरत उमर, एक हजरत अमीर मुआविया। बस आखिरी पांच मिनट में दो दो बातें करके इंशाल्लाह रुख्सत होने लगा। हजरत उमर सलाम में पहल करते हैं हजरत हुसैन को। अब मेरे ना दाएं बाएं उलमा की कसीर तादाद है और मैं उम्र में तो शायद किसी से अब बड़ा हो गया हूं, वैसे हर लिहाज से छोटा हूं, तो उनकी शफकत का सहारा लेके एक जुमला करने लगा हूं। अरस ये मैंने कहा ना कि हजरत उमर सलाम में पहल करते थे तो कानों में जू तक नहीं रिंगी। क्यों? इसलिए कि हम सलाम को समझते ही कुछ नहीं। हम उसे भी सलाम करते हैं जिसे पसंद करें और उसे भी सलाम करते हैं जिसे पसंद। हाथ जोड़ के सूफी मिजाज लोगों की खिदमत में एक बात करने लगा, मेरे लफ्ज साथ साथ लिखते जाना, बाद में तर्जमा कर लेना। हाथ जोड़ के सूफी मिजाज लोगों से एक बात करने लगा हूं। ये बात हुजूर का फरमान आम कर दिया गया, अफशुस्सलाम, सलाम को आम करो, बिल्कुल ठीक है, हुजूर का फरमान है सलाम को आम करो। एक आज बात काजी से सुनिए, हुजूर ने फरमाया सलाम को रोक के रखो। बैठे गए हो चले गए हो, हुजूर ने फरमाया सलाम को, ये मैं माना कर रहा हूं तवज्जो मेरी तरफ रहे, सलाम को रोक के रखो। यह बात बिल्कुल हुजूर का सच्चा फरमान है, अफसुस सलाम, सलाम को आम करो, लेकिन हुजूर फरमाते हैं सलाम को, हुजूर फरमाते हैं सलाम फकत बंदे मोमिन के लिए तोहफा है। अस्सलामु अला मन इत्तबाल हुदा, सलाम सिर्फ उसके लिए है जिसने हदायत की ताबेदारी की है। सुनिए, जो अल्लाह का गुस्ताख है, मुशरिक है, रब के हक छीन कर मखलूक में तकसीम करता है उसे सलाम मत कर। जो रसूलुल्लाह का गुस्ताख है, बिदती है, उसे सलाम मत कर। जो सहाबा और आले बैत का गुस्ताख है, उसे सलाम मत कर। कोई मेरी बात समझ आ रही है नहीं आ रही? अब सुनिए, हजरत उमर सलाम में पहल करते हैं हजरत हुसैन को, और हजरत हुसैन कहते हैं कभी मैं भी पहल करूं, हर दफा उमर पहल कर जाता है। बोलिए बोलिए बोलिए, हर दफा उमर
पहल कर जाता है। कारी अतीकुल्ला साहब, बस ये आखिरी दो तीन मिनट आपके हवाले करके रुख्सत होने लगा, अब मेरे साथ इकट्ठे ही जाइएगा। एक दिन हजरत हुसैन ने देखा कि दूर से जनाबे उमर आ रहे हैं। हजरत हुसैन जल्दी से पिलर के पीछे छुप गए कि क्योंकि हजरत हुसैन ने देख लिया कि उमर आ रहे हैं, लेकिन हजरत उमर की निगाह नहीं पड़ी कि वो सामने हुसैन खड़े हैं। तो पिलर के पीछे छुप गए कि जैसे ही उमर करीब आएंगे ना, मैं यकदम बाहर निकलूंगा, आज सलाम में पहल मेरी होगी। लेकिन मैं सदके जाऊं, जैसे ही उमर करीब आए, हजरत हुसैन अभी बाहर निकले नहीं, उमर ने पहले कह दिया, हुसैन अस्सलाम वालेकुम। हजरत हुसैन बाहर आए, वालेकुम अस्सलाम, आपको कैसे पता चला मैं यहां था? आपको कैसे पता चला मैं? सोने के पानी से जुमला लिखो तब भी इसका हक अदा नहीं होता जो जनाबे उमर बोले। हजरत उमर फरमाते हैं, हुसैन मुझसे ये पूछते हो कि मुझे कैसे पता चला तू यहां था? हुसैन, तेरी सिर्फ शक्ल नबी वाली नहीं, तेरी खुशबू भी नबी वाली। मुझे तेरी खुशबू ने बताया है कि यहां हुसैन है। और चलो आखिरी एक जुमला फिर बोल देता हूं। एक दिन सहाबा की महफिल में बैठे हैं जनाबे उमर, कौन, और फरमाते हैं, मेरा जी चाहता है कि मैं हसन हुसैन के जिहाद पर पाबंदी लगा दूं। हसन हुसैन के जिहाद पर लगाई नहीं, फरमाया मेरा जी चाहता है। हाय हाय, हर एक के पढ़ने का, बोलने का, समझने का, सुनने का भी अंदाज अपना होता है ना। एक बात तो वाजे हो गई कि हसन हुसैन जिहाद पे जाते थे, जिहाद पे, और उमर के दौर में जाते थे, उमर की फौज में जाते थे, पाबंदी लगा दूं। बात पहुंची हजरत अली तक, हजरत अली आ गए। हजरत अली आके कहते हैं, उमर आपने क्या कहा कि मैं हसन हुसैन के जिहाद पर पाबंदी लगा दूं? मेरे बेटे, मैं मैदान का बंदा, मेरे बेटे घर बैठे, मैं साहिबे जुल्फिकार, मेरे बेटे घर बैठे, मेरे एक बार से मरहब का सर उड़े, मेरे बेटे घर बैठे, मेरे एक बार से अमर बिन अब्देवत का सर कलम हो, मेरे बेटे जिहाद में न जाए, कैसी बातें कर रहे हो? हजरत उमर की आंखों में आंसू आ गए। हजरत उमर उठे, इस बात को इमाम इब्ने तैमिया ने लिखा है, हजरत उमर उठे, बाजू से पकड़ा हजरत अली को, रोजा रसूल पर लेकर आए और फरमाया, ये किसकी कब्र अतर है? हुजूर की। हुजूर दुनिया से रुखसत हो गए? हाँ रुखसत हो गए। तो हजरत उमर फरमाते हैं, अली, हुजूर दुनिया से रुखसत हो गए, अब जब मैंने हुजूर को देखना हो ना तो मैं इन्हें देखता हूं, जब हुजूर को देखना हो ना तो इन्हें देखता हूं। दिल में खटका लगा रहता है, दिल में खदशा सा लगा रहता है, ये दुनिया से गुजर गए फिर मैं किसे देखूं। ये हमारे अकीदे का हुस्न है कि हमारे पास सहाबा भी हैं, आले बैत भी हैं। बोलो बोलो बोलो। और जो भी भौंके इनके खिलाफ, मुझे, मैं अरबाब इक्तदार से कहना चाहूंगा, मैं हुकाम बाला से कहना चाहूंगा कि ये पाकिस्तान, पाकिस्तान इसकी बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह है, और ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद सहाबा है। बोलो बोलो बोलो। पाकिस्तान की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह है, ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद सहाबा हैं। मैं अरबाब इक्तदार से सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि खुदारा, खुदारा जो पाकिस्तान की बुनियादों को भोंके उसके बारे में मैं एहतजाज ना करूं, मौलवी एहतजाज ना करे, तंजीम एहतजाज ना करे, कोई तहरीक एहतजाज ना करे, रियासत को चाहिए कि ऐसों की जबानें बंद की जाए, रियासत को चाहिए। या फिर हमें यह बता दें, अगर रियासत ऐसे गुंडों को, ऐसे बदमाशों को, ऐसे गुस्ताखों की जबानें बंद नहीं करना चाहती तो मुझे सिर्फ इतना बता दें, हम किसका दरवाजा जाके खटखटाएं, हम किसकी तरफ जाएं? सहाबा, सहाबा और अहले बैत, इन दोनों की इज्जत वही कर सकता है जिसके सीने में हुजूर की इज्जत है। और आइए खुले मैदान में कह रहा हूं, देख लीजिए, देख लीजिए जितने तबकात हैं, आपको उलमाए हक, उलमाए देवबंद के ये शागिर्द और रूहानी बेटे ही मिलेंगे जो हुजूर की इज्जत करते हैं और हुजूर के घराने और यराने को भी अपना आका और इमाम मानते हैं। आखिर दावाना और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।